सब कहते हैं भोलेनाथ भोले हैं, दयालु है, हर गलती माफ कर देते हैं। पर कोई नहीं सोचता कि जब उनके सच्चे भक्त की आत्मा छलनी की जाती है, जब उसके आंसू बेआवाज गिरते हैं, तब वही भोले रुद्र बनकर संहार कर देते हैं। शिव का मौन कभी कमजोरी नहीं, उनका मौन धैर्य है। वो सहते हैं, बार बार सहते हैं, क्योंकि उनका हृदय करुणा से भरा है। पर जब किसी मासूम की चीख आकाश को चीर देती है, जब किसी भक्त का अपमान धरती को हिला देता है, तो उनका त्रिनेत्र प्रज्वलित हो उठता है। उस अग्नि में सिर्फ शत्रु नहीं, बल्कि अधर्म की हर जड़ जलकर राख हो जाती है। शिव का क्रोध तभी फूटता है जब अन्याय अपनी सीमा पार कर देता है, जब निर्दोष का आर्तनाद न्याय की पुकार बनकर उन्हें जगा देता है।